नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं अस्ताकार्ड डीएक्स सिरप के बारे में। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनामिन मैलिएट एंड फेनाइलेफ्थलीन हाइड्रोक्लोराइड मिला होता है। इसकी एमआरपी लगभग 110 रुपये है। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। अस्ताकार्ड डीएक्स सिरप का यूज हम तब करते हैं जब किसी व्यक्ति को सूखी खांसी, गले में खराश, सर्दी या बलगम न आ रहा हो तो उस दौरान अस्ताकार्ड सिरप बहुत ही हेल्पफुल होता है और एक बेहतर रिजल्ट देता है। याद रहे, हम जब भी इस सिरप का सेवन करेंगे तो सेवन करने के आधा घंटा पहले या बाद में आपको पानी नहीं लेना है। धन्यवाद।